بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. اللہ رب العالمین کا یہ ایک عظیم احسان ہے ہم پر کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سب سے عظیم اور سب سے آخری کتاب قرآن مجید کی تفسیر کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں. قرآن مجید جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر 23 سال کی مدت میں نازل ہوا اس کو ہم پڑھنے جا رہے ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو ان دنوں میں 23 سال میں نازل ہوا تو اس وقت اس کی جتنی افادیت تھی آج ہم اس کی ایک ایک آیت کو لے کر پڑھتے ہیں تو اس کی افادیت ہم پر اسی طرح رہے گی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو عظیم کتاب ہے اس کی تفسیر کے لیے ہم بیٹھے ہیں. چونکہ آج اس کی پہلی کلاس ہے یا اس کا پہلا درس ہے تو میں اس کو یہ واضح کر دینا چاہ رہا تھا کہ کیا طریقہ ہوگا اس تفسیر کا. جو تفسیر ہم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں یہ خالص التفسیر بالمأثور ہم جس کو کہتے ہیں یعنی اہل السنہ والجماعہ کا جو نقطہ نظر ہے تفسیر کا. اہل السنہ والجماعہ جس کو حق اور ثواب سمجھتے ہیں جس کو وہ راجے سمجھتے ہیں اور ان کا طریق طریق اسلم ہوتا ہے تو اسی کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم آپ کے سامنے تفسیر رکھیں گے. یعنی آیتوں کی تفسیر آیتوں سے, تفسیر القرآن بالقرآن, تفسیر القرآن بالسنہ, احادیث رسول سے اور اقوال صحابہ سے, اقوال تابعین سے, پھر لغت عربی سے. یہ جو تفسیر ہوگی اس سلسلے میں ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ التفسیر بالمأثور جس کو ہم کہتے ہیں وہ آپ کے سامنے چیز ہوگی. التفسیر بالرائے وہ بھی مضموم مطلقاً نہیں ہے, وہ بھی اصول اور ضوابط کی روشنی میں جس حد تک مطلوب ہے ممدوع ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ. التفسیر بالمأثور کس کو کہتے ہیں, التفسیر بالرائے کس کو کہتے ہیں, اس تعلق سے تفصیلی دروس ہمارے ہو چکے ہیں اور آگے بھی ہوں گے انشاءاللہ اس سلسلے میں. البتہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو احادیث پیش کی جائیں گی اس میں اس بات کا پورا خیال رکھا جائے گا کہ کون سی حدیث صحیح ہے, ثابت ہے, مستند ہے اور کون سی حدیث ضعیف ہے. ضعیف احادیث بھی اس تفسیر کے ضمن میں پیش کی جائیں گی لیکن بطور تنبیہ کے, استدلال کے طور پر نہیں, بطور تنبیہ کے پیش کی جائیں گی. اسی طرح سے جو اسرائیلی روایات ہیں انہیں بھی اس ضمن میں پیش کیا جائے گا جس حد تک اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے اجازت دی ہیں. جب تفسیر ہماری ہوگی تو اس ضمن میں اس دوران ہم آپ کے سامنے باتیں رکھیں گے. کسی آیت کی تفسیر میں کوئی اسرائیلی روایت آ گئی ہو تو ہم بتلائیں گے کہ جو ہے یہ جو ہے مطلب قابل قبول ہے یہ یا مردود ہے. قرآن مجید کی جب تفسیر ہوگی تو ہر آیت میں جو الفاظ مشکل الفاظ ہوتے ہیں, جو حل طلب ہوتے ہیں, اس کی تحلیل بھی آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. یعنی اس کا لغوی معنی, پھر آیت کریمہ کے ضمن میں کس معنی میں ہے, وہ بھی باتیں ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ جو تفسیر پیش کی جا رہی ہے امت مسلمہ ایک بڑا طبقہ ہے اور اگر پوری دنیا کے لوگوں کی بات کریں تو غیر مسلمین کا بھی بڑا طبقہ ہے. ہم اس آیت کریمہ میں عمومی طور پر
मुसलमानों को सामने रख रहे हैं ताकि मुसलमानों को कुरान मजीद अच्छी तरह समझा सकें, और फिर ये नहीं कि पूरा कुरान सुनने के बाद ही वो गैर मुसलमान भी बतलाएं। जिसका जितना दायरा है, जो जहां है, जिसने जितना सुना है, अपनी ताकत के बकदर, अपने इल्म के बकदर वो मुसलमानों को, गैर मुसलमान को वो बतलाते रहे। तो उमूमी तौर पर हम मुसलमानों के सामने ये बातें रखने जा रहे हैं ताकि वो कुरान मजीद को अच्छी तरह से समझें। मुसलमानों में भी हम देखते हैं कि एक बड़ा तबका ऐसा है जो बेशऊर है, इल्म और मारिफत से कोसों दूर है। उनको भी हम बतौर हदफ के नहीं रखे हैं इस तफसीर में। हमारी इस तफसीर में हमने उन हजरात को अपना हदफ बनाया है जो इल्म के प्यासे हैं, जो इल्म के प्यासे हैं, इल्म के कदरदान हैं, और किसी मजबूरी की वजह से मदरसे में नहीं पढ़ पाए हैं, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला की इस किताब को तफसील के साथ और बिल्कुल उसूल की रोशनी में पढ़ना चाहते हैं और उसकी बारीकियों से वाकिफ़ होना चाहते हैं और उसमें जो लताइफ़ हैं उससे भी वाकिफ़ होना चाहते हैं। तो वो सब बातें हम रखेंगे उनके सामने ताकि वो जान सकें। तफसीरें लिखी गई बहुत हैं, अरबी ज़ुबान में तो कोई शुमार ही नहीं इनका। उर्दू ज़ुबान में जहाँ तक मामला है बहुत सारी तफसीरें हैं, लेकिन सारी तफसीरें इकट्ठी हर शख्स को मिल जाए और हर घर में वो मुतदावल हों, ये आसान काम नहीं है। सरमाया भी खूब लगता है, और अगर कोई साहब लाके रख भी लें तो फिर उन सारे तफासिर को आसानी से समझ सकें, पढ़ सकें, ये भी आसान काम नहीं है। ये अल्लाह का एहसान है कि काफ़ी हद तक तफासिर हमारे सामने मौजूद हैं। तो हमने ऐसे लोगों को हदफ बनाया है जो बहुत मुमकिन है एक घर में एक फ़र्द भी हो, या हो सकता है मोहल्ले में तीन चार अफराद भी ऐसे हों जो तफसीर को गहराई से समझने की सलाहियत रखते हैं, बस उन्हें समझाने वाला चाहिए। हमने ऐसे लोगों को हदफ बनाया है ताकि हम ऐसे लोगों तक बात पहुंचाएं और ऐसे लोग आम लोगों तक पहुंच करके बात पहुंचाएं। तो हमारी इस तफसीर में बिल्कुल ही हम नीचे उतर करके आम फहम अंदाज में वो बातें भी हो सकती हैं कुछ हद तक, लेकिन एक बड़ी तादाद में, बड़ी मेदार में बातें उन लोगों के लिए होंगी जो मुआशरे में एक एक 5 से 10% हिस्सा ऐसा होता है, और हर मुआशरे में ऐसे होते हैं। और उर्दू दान की अगर बात करें तो पूरा हिंदुस्तान और हमारा पड़ोसी मुल्क और जो है खलीजी ममालिक में, सऊदी अरब में और जितने खलीजी ममालिक हैं, इन सब में बड़ी तादाद में बिखरे हुए लोग हैं बर्रे सगीर के जिनकी मादरी ज़ुबान उर्दू है। और यूरोप और अमेरिका की अगर बात करें तो जो लोग इससे वाकिफ़ हैं उनके लिए नई बात नहीं होगी कि लाखों की तादाद में बर्रे सगीर के लोग यूरोपीय दुनिया में और फिर इस दुनिया में मौजूद हैं, अमेरिका में मौजूद हैं, ऑस्ट्रेलिया में उर्दू जानने वालों की है तादाद अच्छी खासी। तो हमने एक आलमी सतह पर जो उर्दू दान हैं उन सब का हमने ख्याल रखा है ताकि बात हमारी पहुंच सके। इसलिए कि लिखी हुई तफासिर बहुत हैं, लेकिन वीडियो की शक्ल में एक मुशाहदा किया जा सके, एक समाअ किया जा सके, इस तरह की तफसीरें मतलब नहीं हैं। जो हैं भी तो वो अहलु सुन्ना की मतलब नुमाइंदगी नहीं करती हैं। तो अल्लाह ताला की तौफीक से हम वो तफसीर पेश करने जा रहे हैं जो अहलु सुन्ना की तर्जमान है, अहलु सुन्ना की नुमाइंदा होगी ये तफसीर इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमें इस पर साबित कदम रखे, और अल्लाह सुबहान व तआला से हम अपनी ज़िंदगी में बरकत मांगते हैं, अल्लाह सुबहान व तआला उससे वसात मांगते हैं और फराग मांगते हैं कि अल्लाह सुबहान व तआला हमें इस चीज़ की मतलब बरकत अता फरमाए कि हम इस तफसीर को जारी रख सकें और बहुसन खूबी उसे अंजाम दे सकें। इस तफसीर से मुतालिक एक बात ये भी होगी कि तफसीर के ज़िमन में जैसे हम एक आयत लेते हैं उसमें मान लीजिए कि एक से दो किरातें आ जाएं, या उसके उसमें एक से दो महानी आ जाएं, या उलूमुल कुरान हम जब कहते हैं तो कई उलूम का मजमूआ है वो, उसमें से कोई एक शिख उसमें आ जाए, कोई जुज़ उसमें आ जाए, तो हम उसको वहाँ तफसील से नहीं बयान करेंगे। उस एक जुज़ को लेकर के मुस्तकिल हो सकता है हम एक दर्स दे देंगे उस पर, ताकि आप उसको भी अलग से सुन लें, फिर आप अपने दर्स के साथ जारी रखें। किसी जो मारूफ कुर्रा हैं उनमें से किसी कारी का नाम आ जाएगा, बहुत मुमकिन है। तो ऐसी सूरत में हम वो जो मारूफ कारी होंगे, जैसे हो सकता है मान लीजिए कि अबू हमज़ा अज़्ज़यात हैं, या जो है यानी हफ्स हैं,
आसिम बिन अबू नजूद हैं, इन सब के जो तारुफी बातें होंगी दरमियानी तफसीर में ज़्यादा नहीं होंगी, इसके लिए हम इनके तारुफ में अलग से एक दर्स दे देंगे इंशाल्लाह, ताकि जो है लोग उसको भी समझ सकें और फिर दर्स जारी ही रहे। एक अहलु सुन्ना का जो मौक़िफ़ होता है, यानी मतलब बिल्कुल अकायद के मामले में या इस्तदलाल की नौयत क्या होनी चाहिए, उस पर भी हम गुफ्तगू करते रहेंगे इंशाल्लाह। हमारी जो तफसीर है ये सूरतुल फातिहा से इसका आगाज़ नहीं होगा, बल्कि इसका आगाज़ सूरतुल अलक से होगा। सूरतुल अलक से क्यों होगा, इस सिलसिले में हमारे अपने यानी जो जज्बात हैं वो ये हैं कि मैं ये बताना चाह रहा था कि जब कुरान नाजिल हुआ तो उस वक्त हालात क्या थे और किस तरह की तारीकी थी, किस तरह की जुल्मतें थीं। जब इस्लाम की रोशनी आई, इस्लाम का नूर आया, तो इब्तदाई आयात इकरा बिस्मि रब्बिक लज़ी खलक, तो उस वक्त मतलब क्या उसने असर डाला, मतलब कैसे महसूस किया अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हम भी जब कुरान की तफसीर पढ़ें तो एक ऐसे महसूस हो कि जब कुरान था ही नहीं, जब अल्लाह ने इस कलाम को नाजिल ही नहीं किया था, इस तरह की जो मतलब हालात हैं, तो ये इब्तदाई आयात नाजिल हुई तो मतलब कैसे जज्बात थे ना। और आयाती इब्तदाई आयात अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने उम्मुल खदीजा को सुनाया रजी अल्लाह अन्हा, सिद्दीक अकबर को सुनाया, फिर जो है ये जब दायरा बढ़ा तो जो मतलब क्या मतलब तअसरात थे उसको हम महसूस कर सकते हैं। ये एक मेरा अपना एक मौक़िफ़ था। इसका ये मतलब नहीं है कि हम कुरान मजीद की तफसीर को उस तरतीब से करने जा रहे हैं जिस तरतीब से धीरे धीरे करके आयतें नाजिल हुई, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम सूरतों का इंतखाब करेंगे, पहले सूरतुल अलक, फिर सूरतुल कलम, फिर सूरतुल मुदस्सिर, फिर सूरतुल मुजम्मिल। ये जो कुरान मजीद की तफसीर जो की गई है सूरतों के एतबार से, ये एक अलग मामला है, क्योंकि कुरान मजीद सूरतों के एतबार से नाजिल नहीं हुआ, पहले सूरतुल अलक, फिर सूरतुल कलम, फिर सूरतुल मुदस्सिर, फिर सूरतुल मुजम्मिल, ऐसे नाजिल नहीं हुआ कुरान। हम तकरीबन उम्मत मुस्लिमा का बड़ा तबका, बल्कि गैर मुस्लिमीन भी जो इससे वाकिफ दिलचस्पी रखते होनी इसकी वाकिफियत है इसकी, कि सूरतुल अलक की इब्तदाई 5 आयतें नाजिल हुई, बकिया हिस्सा तो बाद में नाजिल हुआ। तो हम ऐसी तफसीर नहीं करेंगे कि पहले सूरतुल अलक की 5 आयतों की तफसीर, फिर कौन सी आयत नाजिल हुई उसकी तफसीर, फिर को एक एक जो है मतलब बहुत ही कठिन मामला है ये। हम ये तरीका इख्तियार नहीं कर रहे हैं, हम ये तरीका इख्तियार करेंगे कि पहले सूरतुल अलक जिस जज्बात के साथ मैंने आपके सामने बात रखी है उस ज़मीन में सूरतुल अलक, फिर हसबे ज़रूरत हम कोई सूरह का इंतखाब करेंगे, बिलखसूस आमतुन नास, जिन आयतों की तफा जिन आयतों का जिन सूरतों को जो है वो नमाजों में पढ़ते हैं, जैसे सूरतुल फलक, सूरतुन नास, सूरतुल इखलास, आखिरी की सूरतें, मक्की सूरतें, इनका इनका इंतखाब करके हम आपके सामने तफसीर रखेंगे। फिर हालात के एतबार से मान लीजिए कि रमज़ान का महीना आ गया, तो रमज़ान से मुतालिक जो आयतें हैं, मुहर्रम से मुतालिक जो आयतें होंगी, ज़ुल्क़ादा ज़ुल्हिज्जा से मुतालिक जो आयतें होंगी, इस तरह के कोई ख़ास मामला आ गया, कोई हादिसा हो गया दुनिया के अंदर, कोई चीज़ रुनुमा हो गई है, उससे मुतालिक कौन सी आयतें होंगी, बर वक्त हम उन आयतों को भी लेके तफसीर आपके सामने करेंगे इंशाल्लाह। कोई ख़ास तरतीब नहीं होगी कि जो है सूरतुल फातिहा फिर सूरतुल बकरा, इस आयत के बाद इस आयत की तफसीर, ऐसा हमारा तरीका नहीं होगा। जिन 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 हालात से हम गुजर रहे हैं उससे मुतालिक जो आयतों की ज़्यादा ज़रूरत महसूस होगी, हम उन आयतों को लेकर के तफसीर करेंगे, ताकि हमारे हालात के मुआफिक वो बातें समझ में आती रहें हमको। तो ये हमारा अपना तरीका होगा। बस मैं एक तरीका अपना एक मनहज मैंने आपको बताया इस सिलसिले में। इंशाल्लाह हम इसके बाद वाला जो दर्स होगा बाज़ाब्ता सूरतुल अलक की शक्ल में हम तफसीर आपके सामने पेश करेंगे बिइज़्निल्लाह तआला, और अल्लाह की तौफीक और अल्लाह की मदद से। मैं अपने इस दर्स को ख़त्म करते हुए सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने हमें यानी शरीयत का इल्म अता किया, तफसीर का इल्म अता किया, और बोलने का अल्लाह ने सलीका दिया, और अल्लाह ने पढ़ने के लिए किताबें दी, समझने के लिए अल्लाह ने दिल अता फरमाया। तो ये अल्लाह ताला का एहसान है। फिर इस कार्य खैर को, क्योंकि कोई भी कार्य खैर ले लें वो फ़र्द वाहिद से अंजाम पिजीर होना यकीनन एक दुश्वार काम है। कुछ चेहरे सामने होते हैं, कुछ चेहरे पीछे होते हैं, किसी का नाम अल्लाह ताला नुमाया कर देता है, कुछ नाम सिर्फ अल्लाह के सामने होते हैं, लोगों के सामने वो छुप जाते हैं। अल्लाह ने इस दुनिया में इतनी बड़ी तादाद में अम्बिया को भेजा, अल्लाह ने फरमाया वलकद अरसलना रुसुलन मिन कबलिक मिनहुम मन कससना अलैक व मिनहुम मन लम नक़सुस अलैक। खुद अम्बिया के अल्लाह ने नाम नहीं बतलाए हैं। कहाँ 1,24,000 जो मुसनद अहमद की हदीस व अबी दर अल गिफारी मारूफ हदीस है, हदीस हसन दर्जे की है।
तो इतनी मारूफ हदीस, उसमें इतनी बड़ी तादाद में अंबिया के नाम, 1 लाख से ज्यादा अंबिया है, 24,000 अंबिया, 1,24,000, उसमें से 25 भी नाम कुरान में नहीं है, 25 के आसपास। अहादीस की मिलाएंगे तो 30 से 35 के आसपास नाम आते हैं। कहाँ बकिया नाम? बदरी सहाबा जिन्होंने इस्लाम के तहफ्फुज़ के लिए अपना अपना नाम लिखवाया, उस गजबे में शरीक हुए, कौन जानते सारे बदरी सहाबा को, गैर मारूफ हैं। जबकि अबू हुरैरा रजी अल्लाह खैबर के बाद आए, तकरीबन सारी उम्मत आपको जानती है। तो अल्लाह सुबहान व तआला किसी का नाम बाकी रखता है, किसी का नाम नुमाया करता है, ये सिर्फ अल्लाह का खासा है। तो इस कारे खैर में जो तफसीर के एतबार से भले ही आप हमारे अपने चेहरे को देखेंगे, लेकिन इसके पीछे जिन लोगों की खिदमात रही हैं वो सिर्फ अल्लाह जानता है, अल्लाह सुबहान व तआला के ही इल्म में है। लेकिन ये चूंकि एक पहला दर्स है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं उनके नाम जो है, ताकि मैं बतौर इम्तिनान के बतला दूँ, ये उनका हक है, ये उनका हक है जिसे हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। जिन लोगों ने माली तआवुन, ये जो कैमरा आप देख रहे हैं, ये एक साहिब खैर हैं, हैदराबाद के हमारे एक साथी हैं, दोस्त हैं, खलील इब्न अब्दुल जलील, उन्होंने उनकी वालिदा का जेवर बेच करके इस कैमरे को हमारे लिए ख़रीदा। पूना के एक बहुत बड़े आलिम दीन हैं, बल्कि बल्कि पूरे बर्रे सगीर में उर्दू दुनिया में एक मारूफ नाम है, शेख अबू जैद ज़मीर हफिज़ाहुल्लाह, उन्होंने भी इसमें अपना किरदार निभाया। और जो है एक अजीम आलिम दीन होने के बावजूद, उम्र में हमारे से 14-15 साल के बड़े होने के बावजूद, उन्होंने जो है मतलब एक तवाज़ो इख्तियार करते हुए, एतमाद दिलाते हुए, हौसला अफजाई के लिए वो यहाँ तक पहुँचे। और इस कैमरे का जो ततिम्मा था, बहुत सारी जो बकाया थी उन्होंने हमारे सुपुर्द किया और तरीक़ा बतला के गए, फजजाहुल्लाहु खैरन। साथ में हमारे बेंगलुरु के हमारे अपने पुराने दोस्त अहबाब और साथियों में से अबू यहया मंसूर इब्न खलील, उन्होंने इस तफसीरी मिशन को आगे बढ़ाने के लिए बहुत सारा ताउन उन्होंने हमारे साथ किया, अल्लाह ताला उन्हें इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। जामे मोहम्मदिया एक अजीम इदारा है, पूरे सूबे कर्नाटका का मारूफ इदारा, अल्लाह ताला इसे सुरखरुई अता फरमाए, अल्लाह ताला इसके मुस्तकबिल को ताबनाक करे। तो इस जामे मोहम्मदिया के अंदर इल्मी माहौल और जो है मतलब मुख्तलिफ नशातात में रोल अदा करने वाले जो बड़ी जमात के जो हमारे साथी हैं, फ़र्द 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 की भी इसके अंदर खिदमत है और इज्तमाही तौर पर भी इसके अंदर खिदमत है। फजील सारे अव्वल में से हमारे जो है शेख शुएब हैं, शेख इसहाक हैं, और शेख फसी और शेख खजीर हैं, और दीगर भी साथी हैं, इनकी खिदमात ज़्यादा हैं इस बाब में। और साजिश की अगर बात करें, ये 2017 है, 2017 और अक्टूबर की पहली तारीख है, ताकि बातें मालूम हो कि मैं किस साल के तलबा के से मुतालिक में गुफ्तगू कर रहा हूँ। 1429 हिजरी मुहर्रम की पहली, मुहर्रम की 10वीं तारीख है आज, आशूरा है। तो ताकि ये एक बात तारीखी तौर पर महफूज रहे कि हम किस साल के तलबा से मुतालिक गुफ्तगू कर रहे हैं। तो साजिश के तलबा में से शेख सुफियान हैं, और मुमकिन है शेख एजाज का भी इसमें हिस्सा हो, और शेख सुफियान का बहुत नुमाया हिस्सा है, बहुत नुमाया हिस्सा है, अल्लाह इसका बेहतरीन उन्हें अजर अदा फरमाए। और हमारे सफुल खामिस में से शेख अख्तर हैं बिलखसूस नुमाया तौर पर, और शेख अब्दुल मुताल और शेख मुजम्मिल हैं, वो मौजूद नहीं हैं फ़िलहाल, गायबाना तौर पर हम उनके शुक्रिया के हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। और असफुर राबे में हमारे शेख अबरार हैं गुलबर्गा के, और हाफिज़ अब्दुल मतीन, और इक्का दुक्का और भी साथी होंगे जिनकी हल्की फुल्की खिदमात रही हैं। असालिस में से शेख हमदान हैं, और जो है शेख फहद की हमारी दिलचस्पियाँ हमारे साथ लगी हुई हैं। दीगर के जो छोटी जमात के हैं उनमें से भी मुझे नाम बरवक्त याद नहीं आ रहे, लेकिन चेहरे मेरे जहन में हैं, हम कभी भूलेंगे नहीं उनको, गायबाना उनके लिए दुआएं करेंगे, अल्लाह उनका मुस्तकबिल रोशन करे, अल्लाह उनका दीन का खिदमत गुजार बनाए। और हमारे यानी सरपरस्तों में से शेख खालिद इब्न अब्दुल जलील, जो जामिया के जो शेखुल जामिया हैं, आपकी दिलचस्पियाँ, आपका तआवुन, आपका हाँ कहना, उसके लिए आसानियाँ पैदा करना और उसके लिए मुख्तलिफ जो है चीज़ें फराहम करना, अल्लाह आपको इसका बेहतरीन बदला अता फरमाए। इसी तरह से हमारे शेख इलियास हैं, जो नायब हैं आपके मक्की हफीज़ाहुल्ला, और हमारे दीगर सरपरस्तों में से हमारे क्या नाम है जो जिम्मेदार हैं,
बशीर भाई हैं, और हमारे एक और साहब हैं, क्या नाम उनका, हाँ अली साहब हैं। देखिए हम इनके नाम बोलने से भी आप इनसे वाकिफ़ नहीं हो जाएंगे, बस ये हमारे हमारे फ़राइज़ में से ये चीज़ें थी जिसे हमने आपके सामने रख रहे हैं। और हमारे दोस्त अहबाब में से शेख साद हैं, आपने अपनी मुख्तलिफ़ सलाहियतों को इसमें इस्तेमाल किया, किसी का ज़्यादा किसी का कम, और अंदर का जो इखलास है वो अल्लाह ही जानता है। अल्लाह ताला सबको उनके इखलास और उनकी मोहब्बतों के एतबार से उन्हें बदला अता फ़रमाए, और इंशाअल्लाह हम बाज़ाब्ता इसका दर्स आगे जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह सुबहान व ताला हम सब की इस खिदमत को कबूल फ़रमाए, और अल्लाह मुस्तकबिल में आसानियाँ पैदा फ़रमाए। हाँ मेरे दोस्त अहबाब बता रहे हैं कि हमारी अहलिया हैं, यकीनन इनका बहुत बड़ा ताउन है मेरी अहलिया का, और अल्लाह ताला जो है उनकी आँखों को ठंडक पहुँचाएँ, जिस मकसद से अल्लाह ताला ने उनके दिल में बात डाली है, जिस मकसद से उन्होंने बच्चों को जाना है, अल्लाह उन बच्चों को अंबिया का वारिस बनाए और जो है यानी दीन का खिदमत गुजार बनाए। आमीन व आखिर दावाना अलहमदिल्लाहि रब्बिल आलमीन।